नमस्कार, Q&S स्टडी चैनल पर आप सभी का स्वागत है। तो देखिए, ये आपका JOIT का टाइपिंग टेस्ट का एग्ज़ाम 24 जुलाई का। तो देखिए, हर दिन किस तरह से आ रहे हैं आपके टाइपिंग टेस्ट का एग्ज़ाम। तो मेक श्योर इससे पहले इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें जिन्होंने नहीं किया है, और वीडियो को शेयर ज़रूर करें। जो भी टाइपिंग टेस्ट के लिए जाने वाले अभी आने वाले दिनों में। तो देखो, कुछ इस तरह से आ रहे हैं डेली। तो अगर आप इनका PDF पाना चाहते तो टेलीग्राम पर ज्वाइन करें।